औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। न्यू रेसिपी लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जो हम न्यू रेसिपी लेके आए हैं आपकी खिदमत में, वो चिकन और मटर की है। तो हमें चिकन मटर के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है वो देख लेते हैं। सबसे पहले आपको हाफ़ केजी जो है वो चिकन चाहिए और 1 कप आपको जो है वो मटर चाहिए। साथ आपको हाफ़ कप ऑयल चाहिए। साथ अपनी मर्ज़ी से आप चाहें तो आलू इसके अंदर एक बिग साइज़ का ऐड कर सकते हैं। साथ हमें 1 अदद टमाटर चाहिए, 2 हरी मिर्चें चाहिए और हमें 2 अदद ओनियन चाहिए। और मसालों में हमें चाहिए सूखा धनिया हाफ़ टी स्पून, हल्दी हाफ़ टी स्पून और नमक 1 टीस्पून, रेड मिर्च 1 टीस्पून, दादड़ मिर्च हाफ़ टी स्पून और अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टीस्पून। ये सब इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको बता दिए हैं। अब स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगी कि हमें इसको किस तरीके से बनाना है। तो चलें अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। हाँ जी गाइस, तो आप लोग देख सकते हैं सबसे पहले हमें इस तरह का कंटेनर चाहिए। उसके अंदर हम सबसे पहले जो है ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल हाफ़ कप था। जैसे ही ऑयल हमारा गर्म होगा साथ ही हम इसके अंदर ओनियन ऐड कर देंगे और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ दिखा दूँगी। हाँ जी गाइस, तो आप देख सकते हैं ऑयल हमारा गर्म हो चुका था। साथ ही हमने इसके अंदर जो है वो 2 अदद ओनियन ऐड कर देंगे। अब ओनियन को हम हल्का सा ब्राउन कलर दे देंगे। प्याज हमारे लाइट ब्राउन हो चुके हैं। साथ ही हम इसके अंदर जो है वो अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको भी हल्का सा हम जो है ना वो ब्राउन कर लेंगे, हल्का सा। उसके बाद साथ ही हम इसके अंदर चिकन ऐड कर देंगे। चिकन को हम इसमें तकरीबन 3 मिनट तक पकाएंगे अच्छे तरीके से। 3 मिनट हो चुके हैं चिकन की भुनाई के। अब हम इसके अंदर टमाटर और 2 अदद हरी मिर्चें ऐड कर देंगे। अब हम साथ ही इसके अंदर जो इसके स्पाइसेस हैं वो ऐड कर देंगे। अब हम इसमें मटर ऐड कर देंगे। साथ आलू ऐड कर देंगे। अब हम इसमें हाफ़ कप पानी का ऐड कर देंगे। हाफ़ कप पानी का डाल के अब हम इसको 5 मिनट के लिए ऊपर से कवर कर देंगे। गाइस देख सकते हैं आप, जो हमने इसके अंदर हाफ़ कप पानी का ऐड किया था वो खुश्क हो रहा है। अब हम इसको तकरीबन 5 मिनट इसकी अच्छी तरीके से भुनाई करेंगे और फिर आप चाहें तो आपको इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो आप इसके अंदर 1 गिलास पानी का ऐड करके हल्की सी ग्रेवी भी बना सकते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है। तो मैं इसकी 5 मिनट जो है ना वो भुनाई करूँगी। हाँ जी व्यूवर्स, तो आप लोग देख सकते हैं हमारी आज की रेसिपी जो है वो हो चुकी है रेडी। मैंने इसकी ग्रेवी नहीं बनाई, मैंने इसको भून कर डिश आउट कर लिया है। तो आप देख सकते हैं हमारी आज की रेसिपी रेडी हो चुकी है। मैं उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताएँ। इंशाल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।